का से कलम, खा से खीरा, गा से गधा, घा से घड़ा, अंगा खाली। चा से चाची, छा से छतरी, जा से जलेबी, झा से झरना, इया खाली। टा से टमाटर, ठा से ठेला, डा से डमरू, ढा से ढक्कन, आड़ा खाली। ता से तोता, था से थर्मस, दा से दवाई, धा से धनिया, ना से नमक, पा से प्याज, फा से फूल, बा से बाग, भा से भालू, मा से मटर, या से यज्ञ, रा से रथ, ला से लांटे, वा से वक, शा से सलजम, खा से खटकोर, सा से शरीफा, हा से हल, छा से छत्र, त्रा से त्रिशूल, ज्ञा से ज्ञानी।